अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार लड्डुओं की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये मिनटों में झटपट तैयार तो हो जाते हैं, उतनी ही जल्दी ये ख़त्म भी हो जाते हैं। तो विंटर स्पेशल में आज मेरे घर में बन रहे हैं सूजी के लड्डू। तो चले चलते हैं इसकी रेसिपी स्टार्ट करने की तरफ। इसकी रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं जो है वो आपको ये एक दिखा भी देती हूँ। ये देखिए कितना ज़बरदस्त और कितना यमी यमी सा है ये। तो चले चलते हैं इसकी रेसिपी स्टार्ट करने की तरफ। यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून के करीब घी ले लिया है, जिसे मैंने मेल्ट कर लिया है। और इसके अंदर अब जो है मैं यहाँ पे 1 कप ड्राई नट्स ऐड कर रही हूँ। ड्राई नट्स आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे काजू ले लिए थे थोड़े से मैंने बादाम ले लिए थे, 2 तरह के मैंने इसमें किशमिश ऐड कर ली थी, थोड़ा सा मैंने इसमें नारियल ऐड कर लिया था, थोड़े से चार मगज़ ऐड कर लिए थे और 1 अदद मैंने इसमें अखरोट ऐड कर लिया था। आपके पास जो भी ड्राई नट्स अवेलेबल हो आप वो ऐड कर सकते हैं। और मैंने इन्हें जस्ट 1 मिनट के लिए जो है वो इस तरह से रोस्ट कर लिया था। इसके बाद मैंने अलग से एक पैन के अंदर 3 से 4 टेबलस्पून के करीब ऑयल ले लिया है और इसके अंदर 2 कप जो है वो हम सूजी के ऐड कर लेंगे। और इसे जो है वो बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर हमने भून लेना है और इसका कलर नहीं चेंज होने देना है। और जो है वो स्टार्ट से लेकर लास्ट तक हमने इसकी फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखना है। मैं अभी आपको दिखा भी दूंगी मैंने जितनी लो फ्लेम के ऊपर इसे पकाया है। तो जब इसका वेट जो है बिल्कुल लाइट होने लगे, जब ये बिल्कुल आपको फूली फूली सी लगे, तो बस जो है वो आप समझ लें कि आपकी सूजी जो है भुन चुकी है। ये देखें मैंने कितनी लो फ्लेम के ऊपर इसे भुना है। तकरीबन मैंने इसे 8 से 9 मिनट जो है वो भून लिया था और इसका कलर आपने चेंज नहीं होने देना, मुसलसल आपने इसमें चम्मच चलाना है। अब जो हमारे रोस्ट किए हुए ड्राई नट्स थे, जिनको मैंने जस्ट 1 मिनट के लिए रोस्ट किया था, वो ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ ही मेरे पास जो है वो डेसिकेटेड कोकोनट है, वो मैंने इसमें ऐड कर लिया है, 1/2 कप है। आप चाहें तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके अंदर 1 टीस्पून के बराबर हम इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी तक मैं इसे सिर्फ लो फ्लेम के ऊपर ही पका रही हूँ, अभी तक मैंने फ्लेम को हाई नहीं किया है। अब यहाँ पे मेरे पास पाउडर शुगर है 1.5 कप के बराबर, तो मैं इसके अंदर ये ऐड कर लूँगी। मैंने 2 कप सूजी ली है तो उसके लिए मैं 1.5 कप शुगर का ऐड कर रही हूँ इसके अंदर, शुगर पाउडर का। आप चाहें तो आप 2 कप भी ऐड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप 1 कप भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मीठा आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा। और अब जो है वो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ी सी नमी आना शुरू हो चुकी है। अब इसी के साथ ही इसके अंदर मैं जो है वो टेट्रा पैक की क्रीम ऐड कर लूँगी। मैं यहाँ पे 5 टेबलस्पून क्रीम के ऐड कर रही हूँ और इसी के साथ ही मैं फुल फैट मिल्क जो है वो थोड़ा सा मेरे पास है, मैंने वो इसमें ऐड कर लिया है। और इसके बाद जो है वो इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास टेट्रा पैक क्रीम ना हो तो आप जो है वो घर की फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। अब जो है वो इसे बहुत ही अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है, ताकि जो है वो पूरी क्रीम जो है वो अच्छी तरह से सारी सूजी के अंदर मिक्स हो जाए और हमारी सूजी जो है वो हल्की फुल्की सी नरम हो जाए। तो यहाँ पे देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं। तो व्यूअर्स, इसी के साथ ही अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक के बटन पे क्लिक करना ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब मैं आपको देखिए पास से भी दिखा देती हूँ कि ये जो है इसके अंदर क्रीम पूरी तरह से ड्राई हो चुकी है, मिल्क इसके अंदर ड्राई हो चुका है और अब ये पास से कुछ इस तरह से लग रही है। अब जो है वो हमने सिर्फ इसे इतना ठंडा करना है कि आप इसको जो है वो इसके लड्डू बनाते हुए आप इसकी गर्माइश को बर्दाश्त कर सके। अब मैंने जो है वो 2 टेबलस्पून के बराबर का मेरे पास एक स्पून था, उससे जो है मैं मेजर करके सारे के सारे लड्डू सेम साइज़ के बनाती जाऊँगी। आपने बहुत ज़्यादा गर्म को भी जो है वो हाथों में नहीं लेना है और इसे ठंडा भी नहीं करना है, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाएगा तो इसके लड्डू नहीं बनेंगे। तो बस आपने जब इतना नीम गर्म हो कि आप इसकी हीट को बर्दाश्त कर सके तो आपने जो है वो इसके फ़ौरन से लड्डू बनाने स्टार्ट कर देने हैं। अब यहाँ पे ये देखें इतने ज़बरदस्त इसके लड्डू बनते जा रहे हैं, तो मैं सारे लड्डू सेम इसी तरह से बनाती जाऊँगी। 2-2 टेबलस्पून का मैं एक लड्डू बना रही हूँ। तो व्यूअर्स, इन सर्दियों में आप इन लड्डुओं को ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिएगा कि आपको मेरी लड्डुओं की रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए बाकी सारे लड्डू भी आपने सेम इसी तरह से बना लेने हैं। अब जो है मैं थोड़ा थोड़ा करके बैटर हाथ में लेती जा रही हूँ और इनके लड्डू बनाती जा रही हूँ। तो बहुत ही ज़्यादा आसान है ये लड्डू बनाना। इस पूरी रेसिपी को बनाते हुए हार्डली मुझे कोई आधा घंटा लगा होगा, जिसमें प्रिपरेशन से लेकर लड्डू बनाने तक का टाइम जो है वो ऐड है। तो व्यूअर्स, आप अगर चाहें तो आप इसे रेफ्रिजरेटर के अंदर भी रख सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप इसे जो है वो ऐसे ही टेबल पे भी छोड़ सकते हैं। ये दोनों तरह से जो है वो ख़राब नहीं होंगे और इनकी शेल्फ़ लाइफ जो है वो 1 से 1.5 महीने तक है।
तो ये ख़राब नहीं होंगे। तो इसी के साथ ही व्यूवर्स मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह ताला मिलती हूँ एक नई और बहुत ही आसान सी रेसिपी लेके। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट कीजिएगा। इसी के साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।